दोस्तों किसी भी वीडियो को इंगेजिंग बनाने के लिए उसमें साउंड इफेक्ट का बहुत ही ज़्यादा रोल होता है। तो अगर आप भी कंटेंट क्रिएटर है तो आपकी दो फ्री वेबसाइट है जहां से आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं साउंड इफेक्ट एंड अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं। नंबर 1 पिक्साबे वेबसाइट, यहाँ पे जाकर के आप किसी भी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं इजीली। नंबर 2 मिक्सकिट, इस वेबसाइट पे भी जाकर के आप इजीली किसी भी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं, वो बिल्कुल फ्री है। एंड लास्ट टिप जो कि बोनस टिप, सिंपली आपको यूट्यूब पे जाना है और वहाँ पे सर्च करना है जिस भी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं, सर्च करके वहाँ पे सिंपली क्रिएटिव कॉमन में कर देना और इजीली वहाँ से आप डाउनलोड करके अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं फ्री। तो ये 3 टिप में से कौन सा टिप आपको पसंद आया कमेंट में जरूर बताइए और इसी तरह इंटरेस्टिंग टेक टिप जानने के लिए मेरे चैनल को फॉलो करेगा।